केसरी का सलमान खान। कहाँ भाईजान? भाईजान का कुछ उड़ नहीं गया, भाईजान दिखाई ना दे रहे। ओबे वो आएंगे, झील है वो, बाद में चले गए भाईजान। तो वही पहुंच गए होंगे। इधर को देखिए, स्वागत नहीं करोगे आप हमारा? सलमान भाईजान है। अस्सलाम वालेकुम बिग मैन। करोगे ना मेरी मदद? की लोड़ी गंडवी भोसड़ी की चुरा कर दूं। गाली की समझ रहा तू बहन के रहा तेरे से। साथ थप्पड़ मारूंगा कान पे, आने वाली 7 पुस्तक कान में दर्द होगा। अरे मैया, सलमान भाई ने पबजी में लैंड कर दिया। लैंड हो गया वो। सलमान भाई, सलमान भाई सेल्फी का नाम आपने को ज्यादा तेज ना आ रहे हैं कुछ? हाँ तो बहुत तेज हैं। अबे मारना आ रहा है, भाग कुछ बात तो मत भागे, लौट के बुआ कुछ बात तो मारा है। वैसे भाई साहब लंबे बहुत हो तुम, उठ की गाड़ तो ऐसे चुम लेते होगे बिना उसके।